क्या आपको पता है हॉर्नबिल अफ्रीका, एशिया और मेलानेशिया में पाए जाने वाले पक्षियों का एक परिवार है जिन्हें उनकी लंबी मुड़ी हुई चोंच और उस पर बने सींग जैसे उभार के लिए जाना जाता है। भारत में इसकी 9 प्रजातियां पाई जाती हैं। हॉर्नबिल ज्यादातर फल खाते हैं, लेकिन कीड़े, छोटे सरीसृप और पक्षी भी खाते हैं। ये पेड़ों में बने खोखलों में घोंसले बनाते हैं, जिनमें मादा घोंसले को खुद को बंद करके बच्चों की देखभाल करती है। मादा तब तक बाहर नहीं आता है जब तक बच्चा बाहर नहीं आ जाता, जबकि नर भोजन लाता है।